आज कवित्री महादेवी वर्मा जी की कविता पढ़ेंगे, मैं नीर भरी दुख की बदली। यह कविता महादेवी वर्मा जी अपने स्वयं के जीवन को आधार बनाकर इसकी रचना करती हैं। वे कहती हैं, मैं नीर भरी दुख की बदली। आइए कविता पर चलते हैं। मैं नीर भरी दुख की बदली। बदली कहते हैं बादल का छोटा सा टुकड़ा, नीर कहते हैं जल को। मैं नीर भरी दुख की बदली, मैं दुख की ऐसी बदली हूँ, बादल का ऐसा टुकड़ा हूँ जो दुखों से भरा हुआ है। और क्या होता है? स्पंदन में चिर निस्पंद बसा, क्रंदन में आहत विश्व हंसा, नयनों में दीपक से जलते, पलकों में निर्झरनी मचली, मैं नीर भरी दुख की बदली। स्पंदन में चिर निस्पंद बसा। स्पंदन कहते हैं कंपन को, चिर कहते हैं स्थायी, निस्पंद कहते हैं बिल्कुल जो स्थिर हो, यानी कि हमेशा के लिए बिल्कुल स्थिर रहने वाला या स्थायी रूप से रहने वाला कंपन मेरे अंदर बसा हुआ है। जो बादल है, जो बदली है, उसके अंदर भी उसके जीवन में जो दुख है वो स्थायी रूप से बस गए हैं। क्रंदन में आहत विश्व हंसा। जब मैं रोती हूँ तो विश्व हंसता है। कैसे हंसता है? जैसे एक बदली का टुकड़ा जब बरसता है तो विश्व को खुशी प्रतीत होती है, हर्ष प्रतीत होता है कि आज बारिश हो गई है, अब वृक्षों को पानी मिलेगा, नया जीवन मिलेगा। ऐसे ही मेरा दुख दुनिया के लिए हर्ष का विषय रहा। नयनों में दीपक से जलते। दीपक विरह के दीपक। मैं किसी वेदना में, मैं विरह की वेदना में व्याकुल रहती, मेरी नयनों में हमेशा दीपक जलते रहते हैं। कैसे? जैसे छोटी बदली के बीच में बिजलियों की चमक दिखाई देती है। पलकों में निर्झरनी मचली। निर्झरनी कहते हैं नदी को, और मेरी पलकें हमेशा रोती रही और वो हमेशा नदी की तरह प्रवाहित होती रही। जैसे उधर बादल के रूप में, छोटी बदली के रूप में हम देखें तो वो बारिश करती रहती है। मेरा पग पग संगीत भरा। लेकिन मैंने संसार को क्या दिया है कि मेरा पग पग, मेरा हर कदम संगीत से भरा रहा। मैंने संसार को हमेशा सुख के संगीत की अनुभूति कराई। ऐसा ही मेरा जीवन है और ऐसा ही बदली का जीवन है। और श्वासों से स्वप्न पराग झरा। श्वास कहते हैं सांस को, और मेरी जो सांसें थीं उनसे स्वप्न पराग, पराग कहते हैं फूलों पर आने वाले छोटे छोटे जो कण होते हैं, बड़े खूबसूरत, तो वो जीवन भर में संसार के लिए सौंपती रही। ऐसी ही बदली है जो अपने जीवन को समर्पित करके संसार के लिए खुशियाँ लाती है। और क्या होता है? नभ के नवरंग बुनते दुकूल। नभ के नवरंग बुनते दुकूल, छाया में मलय प्यार पली। नभ के नव रंग बुनते दुकूल। नभ में जो है आकाश में नव रंग, जो 9 रंग हैं, वो बुनते दुकूल। दुकूल कहते हैं दुपट्टे को। वो ऐसा लगता है कि जो बदली का दुपट्टा बन गया हो, और मेरे जीवन में भी ऐसा ही कुछ रंग जीवन में जुड़े हुए हैं। और छाया में मले बयार पली। और बदली की जो छाया है, छोटी सी जो बादल है, उसकी छाया के अंदर मले बयार पली। ऐसी बयार कहते हैं वायु को। मलय है एक पर्वत, जो चंदन युक्त पर्वत माना जाता है, कि उसकी बदली की छाया के अंदर, जो बादल का टुकड़ा है उसकी छाया के अंदर ऐसी वायु पलती है जो मलय पर्वत से आने वाली है, बड़ी सुखद है। मैं क्षितिज भ्रुकुटी पर फिर घिर धूमिल। मैं क्षितिज भ्रुकुटी पर घिर धूमिल। और मैं कैसी हूँ? क्षितिज कहते हैं जो अंतिम छोर, जहाँ पृथ्वी और आकाश मिले हुए दिखाई प्रतीत होते हैं। मैं क्षितिज, मैं वैसे क्षितिज, भ्रुकुटी, जो भ्रुकुटी की तरह लगता है। भ्रुकुटी कहते हैं भौहें, जो भौं होती हैं, ऐसा घिर धूमिल। और मैं धूम, पूरी जो धूल है, धूम कहते हैं धूल को, उसमें घिरी हुई हूँ। चिंता का भार बनी अविरल। और जो मेरे अंदर जल है, जो अंदर धूल भरी हुई है, वो ऐसा लगता है जैसे बहुत भार है, और मेरे जीवन में वो चिंता का भार है। लेकिन क्या होता है? रजकण पर जलकण हो बरसी।
जैसे एक बदली रज कण, जो धूलों के कण धरती में बिखरे हुए हैं, उन पर जल कण होकर बरसती है, जल का कण कण होकर बारिश करती है। नव जीवन अंकुर बन निकली, और नया जीवन वो धरती को देती है, नए अंकुर निकलते हैं, नए पौधे फूटते हैं। ऐसे ही मेरे जो जीवन के कष्ट हैं, मैं उन्हें विस्मृत करके दूसरों के जीवन को सुखी करती आई हूँ। और देखिए कितनी सुंदर पंक्ति है, पथ को न मलिन करता आना। जब बदली आती है तो वो रास्ते को गंदा नहीं करती, मलिन कहते हैं गंदा करना। मैं भी ऐसी ही रही हूँ कि मैं जहाँ गई हूँ मैंने कोई अपने ऐसे पद चिन्ह नहीं छोड़े जो समाज को दूषित करें, और पद चिन्ह न दे जाता जाना। और बदली भी ऐसी होती है कि वो जब लौट कर जाती है तो भी वो कोई पद चिन्ह छोड़ कर नहीं जाती। सुधी, सुधी कहते हैं स्मृति, मेरे आगम की जग में, आगम कहते हैं आने, सुधी मेरे आगम की जग में, जो मेरे आने की जो सुधी स्मृतियाँ थीं इस जग में, इस संसार में क्या होता है, सुख की सिहरन बन अंत खिली। वो सुख की सिहरन बनकर अंत में खिलती हैं, क्योंकि जब बारिश होती है बादल से तो वो नए नए पौधे निकलते हैं, नए फूल खिलते हैं, नए वृक्षों पे फल आते हैं। ऐसे ही मैंने अपने जीवन में ये सीखा है कि भले ही मैं दुख में हूँ, लेकिन मैंने संसार में खुशियों को रोपा है। और अंतिम देखिएगा, विस्तृत नभ का कोई कोना, मेरा न कभी अपना होना। पूरे विस्तृत नभ का कोई भी कोना मेरा कभी भी अपना नहीं हुआ है। बदली इधर से उधर जाती रहती है, उधर से उधर जाती रहती है। कवित्री कहती है ऐसा ही मेरा जीवन है, विस्तृत नभ का कोई कोना। यद्यपि नभ बड़ा विस्तृत है, मेरा न कभी अपना होना, किंतु वो मेरा कभी नहीं हुआ। परिचय इतना, मेरा परिचय इतना है, इतिहास यही, और इतिहास यही है, उमड़ी कल थी मिट आज चली। मैं कल उमड़ कर आई थी, सुखों को लेकर आई थी, अपने दुखों को भूल कर आई थी, और मिट कर आज वापस जा रही हूँ। कवित्री कहती है ऐसा ही मेरा जीवन है कि मैं संसार को कुछ लौटा कर वापस जा रही हूँ। आप सभी का दिन सुखमय हो।